ये पैर छोटा है, ये पैर बड़ा है इन कंपैरिजन टू। तो अगर ऐसे लिम्ब लेंथ चेक कर रहे हैं तो भी ये शॉर्ट है, ये लॉन्ग है। तो हमें फॉल्ट मिल गया है, वो इस एरिया से आ रही है। ओके, ये बराबर है, इसको ऐसे चेक कर लेते हैं। ये भी बराबर है।